अवजलगर्ड पुलिस और एसोजी के संयुक्त ओपरेशन में अंतराजिय वाहन चोर हुए गिरफतार पुलिस अदिक्षक बिजनोर के निर्देशन तता एस्पी पूर्वी एवं पुलिस सेत्रादिगारी के परियवेक्षण में एसोजी और पुलिस के संयुक्त ओपरेशन में पाँच अंतराजिय वाहन चोर गिरफतार घटना के खुलासे को लेकर पुलिस प्रसाजन की हो रही जमकर परसंसा जानकारी के नुसार जनपर बिजनोर की अवजलगर कोतवाली छेत्र में बीते कुछ समय से वाहन चोरी की घटनाए बढ़ने के बाद से पुलिस मामले की गंबीरता को देखते हुए लगातार वाहन चोरी करने वाले गिरोह की तलाश में लगी थी इसके लिए सर्विलांस और एसो जी की टीम की मदद भी ली जा रही थी बीती रात अवजलगर कोतवाली पुलिस और एसो जी के संयुक्त आपरेशन में टीम को उस वक्त बड़ी सफलता मिली जब अवजलगर जिकरी वाला रोड पर इस्थित मजार के पास से चोरी के आरोपियों को चोरी के लिए इस्तमाल किये जाने वाली मैक्स पिकप के साथ गिरफतार किया गया पुलिस शेतराजीकारी अवजलगर सुप सुचित ने प्रेस कॉंफरेंस कर गटना का खुलासा करते हुए बताया कि गिरफतार किये गए सभी आरोपि शातिर किस्म के अपरादी हैं और उन पर विबिन जन्पदों में मुकदमे दर्ज हैं गिरफतार किये गए सभी आरोपियों ने पर देश के विबिन जन्पदों में कार, केंटर, डी-सी-म आधी की चोरी किये जाने की गटना में सामिल होना सविकार किया है गिरफतमे आए सभी आरोपियों को सम्ब्यांधित धाराओं में चलान कर कोर्ट में के पेश किया जा गटना के खुलासे को लेकर अफजलगण कोतवाली प्रबारी निरिक्षक मनोज कुमार सिंग, वै एसोजी प्रबारी मनोज प्रमार के नेत्रोत में वरिष्ट उपनिरिक्षक दिनेश कुमार शर्मा, उपनिरिक्षक तनवीर एहमत सहित, सर्विलांस प्रबारी उपनिरिक् आशिस विजय गाहुल कुमार आदी शामिल रहे देखे जनसंबाद के लिए जाहिद हुसैन की यह रिपोर्ड जाहिज वह को चूरी करते हैं फाट लेजा गाडी कटवा देखें पाटवराज में अबढ़ आखेंज को आए दलतो अमुट्छी में जाया है जाल यह दो कि अखरी तो पाजों बुल्ब ग्रफदार होए हैं इनके तिन समच्छा बरामद हुए और पितब जाड़ी जिससे चूरी करने के जाते हो जरामद हुए और नहाले अब रच्छम हुए है यह पहले भी कही बार जा चुकेंगों कि तो जेल हुए है है जेल इनके इनके प्राइम अपरादे की तहां सर अब का सर इनका अभी कहाते हैं गरफदार क्या गाएं लोगों अभी थारा सिर्द से राद भी ग्रफदार किये गहीं है रादे करीम नो वजेद बोत इसके रहत घर वहां समया सित्थ से तादबा ठादब लग्यार किस्तार नो एका जूरं किस्तार प्राई में सक्षास लेद कंटे गया है झाल झाल